हेलो एवरीवन, वेलकम टू गेट एकेडमी। लास्ट वीडियो में मैं आपके साथ वेल्डिंग स्टार्ट किया था, जहां पे मैंने आपको वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में देखा और साथ में प्रॉब्लम भी वहां पे देखा था। आज की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, उसी को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे। दैट मीन्स आज की क्लास में क्या करूँगा, जहाँ पे लास्ट वीडियो में क्लास में यहाँ पे कंप्लीट किया था वहीं से स्टार्ट करता हूँ। यानी मैं ऑप्टिमम कंडीशन के बारे में पढ़ूंगा कि मेरे को अगर मान लो मैक्सिमम पावर चाहिए, अगर सोर्स से अगर मैक्सिमम पावर चाहिए तो क्या होना चाहिए, ऑप्टिमम कंडीशन या फिर क्या होना चाहिए, बेस्ट कंडीशन। तो आज पढ़ने वाले हैं ऑप्टिमम कंडीशन के बारे में पढ़ेंगे। व्हाट शुड द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम आर्क लेंथ, व्हाट शुड वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम करंट और व्हाट शुड द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम वोल्टेज, सो दैट वी कैन गेट मैक्सिमम पावर फ्रॉम द सोर्स। ज़्यादा से ज़्यादा आपको मैक्सिमम पावर वाला कंडीशन चाहिए होगा। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो आज की क्लास में प्रीवियस गेट के 2 या 3 क्वेश्चंस को लूंगा जो कि मैक्सिमम पावर से रिलेटेड होगा। दैट मीन्स ऑप्टिमम कंडीशन ऑफ वेल्डिंग से क्या होगा, रिलेटेड होगा। और उन सभी को हम लोग क्या करेंगे, आज जो मैं पढ़ने वाला हूँ ऑप्टिमम कंडीशन यानी बेस्ट कंडीशन जो पढ़ने वाला हूँ, दैट इज मैक्सिमम पावर कंडीशन जो पढ़ने वाला हूँ, उन सभी कंसेप्ट्स को उस पर अप्लाई करेंगे। वो 2 या 3 जितनी प्रॉब्लम्स लूंगा प्रीवियस गेट एग्जाम के, उन सभी को सॉल्व करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, लास्ट वाले वीडियो में मैं आपके साथ देखा था वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स या फिर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स देखा था, जहां पे मैं इस ग्राफ के बारे में आपसे डिटेल में डिस्कस किया था। तो जो अगर आप लास्ट वीडियो को नहीं देखे हो तो डिटेल में जानने के लिए आप लास्ट वीडियो को भी देख सकते हो। बिकॉज यहाँ पे जो मैं बताऊंगा लास्ट वीडियो का एक छोटा सा एकदम ब्रीफ में बताऊंगा, उसके बाद जो आज का टॉपिक है उसको कवर करूंगा। तो देखते हैं लास्ट वीडियो में क्या देखे थे। यहाँ पे मैं देखा लास्ट वीडियो में, अगर मेरे पास मान लो 2 एक्सिस है, एक साइड में अगर वोल्टेज लेता हूँ, इस साइड अगर मैं करंट लेता हूँ यहाँ पे, और वैसे कंडीशन में अगर मैंने लिया है लीनियर वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स लिया है यहाँ पे, तो क्या होगा, अगर वोल्टेज को अगर मैं मैक्सिमम रखूंगा तो वैसे कंडीशन में करंट आपका हो जाता है 0, उस कंडीशन को बोलते हैं ओपन सर्किट। और अगर आपने करंट को अगर मैक्सिमम रखा है तो वैसे कंडीशन में वोल्टेज हो जाता है 0, उसको बोलते हैं शॉर्ट सर्किट बोलते हैं। लास्ट क्लास में ये भी देखा था कि ये कब होता है, जब आपका लेंथ आर्क लेंथ जो होता है एल का वैल्यू अगर बहुत ही लार्ज हो जाए और स्मॉल हो जाए, तो वैसे कंडीशन में क्या होता है, वेल्डिंग पॉसिबल नहीं होता। इसका मतलब ये है आपका जो आर्क लेंथ होगा वो एक सर्टेन रेंज में होना चाहिए, पॉसिबल रेंज फ्रॉम L1 टू L2 होना चाहिए, राइट। साथ में हम लोग ये भी देखे थे कि आपके पास जो V का जो रिलेशन होता है विद रिस्पेक्ट टू L, तो वो ऐसा होता है A प्लस बी एल होता है, जहाँ पे आपका V वोल्टेज हो जाएगा, L हो जाएगा यहाँ पे आर्क लेंथ हो जाएगा। जैसे जैसे आर्क लेंथ आपका बढ़ते चला जाएगा वैसे वैसे वोल्टेज भी आपका बढ़ता चला जाएगा। तो अगर आपका मान लो वेल्डिंग जो है पॉसिबल है रेंज फ्रॉम L1 टू L2, लेंथ आर्क लेंथ L1 टू L2 अगर पॉसिबल है, तो अगर आप देख पाओगे तो अगर यहाँ पे अगर लेंथ L1 आप पुट करते हो, एक बार सपोज मैंने पुट किया है कि सपोज मैंने एज्यूम किया है L2 इज ग्रेटर देन L1, इस टाइप से आप बोल सकते हो V2 इज ग्रेटर देन V1, ऐसा हो जाएगा। बिकॉज एक बार आप यहाँ L1 पुट कर सकते हो, एक बार आप यहाँ L2 पुट कर सकते हो, 2 कंडीशन में आपको 2 अलग अलग वोल्टेज मिलेगा यहाँ पे। इसका मतलब अगर L1 से लेके L2 तक आपका पॉसिबल रेंज ऑफ वेल्डिंग है, यानी अगर आप आर्क लेंथ अगर L1 से अगर कम कर देते हैं तो वेल्डिंग नहीं होगा, और अगर आप आर्क लेंथ को L2 से अगर ज्यादा कर देते हो तो भी आपका वेल्डिंग नहीं होगा। इन द सेंस अगर आप वोल्टेज को V1 से अगर कम कर देते हो तो भी वेल्डिंग नहीं होगा, पॉसिबल नहीं है, और अगर आप वोल्टेज को V2 से ज्यादा कर देते हो तो भी आपका वेल्डिंग पॉसिबल नहीं होगा। इसका मतलब वेल्डिंग जो होगा वो सिर्फ L1 से L2 तक पॉसिबल है आर्क लेंथ की कंडीशन में, V1 से V2 तक पॉसिबल है। अगर मैं वोल्टेज की बात करूं और करंट की बात करूंगा तो सिर्फ I1 से लेकर I2 तक ही पॉसिबल है। इस रेंज में वेल्डिंग पॉसिबल नहीं है। I2 से छोटा अगर करंट होगा तो वेल्डिंग पॉसिबल नहीं है, और I1 से बड़ा अगर आपके पास करंट होगा तो वहां पर वेल्डिंग पॉसिबल नहीं होगा। ये सभी देखा। साथ में इस लाइन स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन देखा, राइट। x by a plus y by b equal to 1, दैट मीन्स I by I max plus v by v max equal to 1। यहाँ तक लास्ट क्लास में हमने डिस्कस कर लिए थे। तो आज की क्लास में क्या देखूंगा, मैक्सिमम पावर कंडीशन देखने वाला हूँ। कौन से कंडीशन में आपका मैक्सिमम पावर होने वाला है, उसके लिए क्या ऑप्टिमम कंडीशन होना चाहिए या फिर क्या बेस्ट कंडीशन होना चाहिए। सिंस आई नो राइट दैट पावर इज इक्वल टू v इंटू आई, ये पावर का फॉर्मूला हो जाता है यहाँ पे v इंटू आई हो जाता है। तो अगर मान लो मेरे v इंटू आई है, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि वोल्टेज जो है वो किसका फंक्शन है बताना, लेंथ का फंक्शन है, लेंथ पे डिपेंड करता है यहाँ पे। तो आपका जो आई जो हो जाएगा वो भी लेंथ पे डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं, अगर मान लो मेरे पास ऐसा है पावर इज इक्वल टू वी इंटू आई, सो वी इंटू आई, और अगर मैं यहाँ से आई को अगर थोड़ा सा सब्स्टिट्यूट करूँ तो आई इस टाइप से हो जाएगा, यहाँ पे आई विल बी इक्वल टू 1 माइनस ऑफ वी बाई वी मैक्स मल्टीप्लाइड बाई आई मैक्स हो जाएगा। यानी यहां से उठा सकता हूं। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ पावर, तो आपके पास जो पावर का जो वैल्यू हो जाएगा v इंटू आई, दैट मीन्स v मल्टीप्लाइड बाई आई मैक्स मल्टीप्लाइड बाई 1 माइनस ऑफ v डिवाइडेड बाई v मैक्स हो जाएगा यहाँ पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, आप यहाँ पे ऐसा देख सकते हो कि आई मैक्स जो एक तो कांस्टेंट वैल्यू है यहाँ पे, तो आपके पास जो वेरिएबल हो गया यहाँ पे सिर्फ v बच गया है यहाँ पे, दैट इज मैं यहाँ पे ऐसा बोल सकता हूँ, ये जो वेरिएबल है यहाँ पे आपके पास वेरिएबल सिर्फ यहाँ पे v बच गया है यहाँ पे। बट v इज अ फंक्शन ऑफ, v किसका फंक्शन बताना, v इज अ फंक्शन ऑफ l है यहाँ पे, l यहाँ पे बोल सकते हो। अगर आपने वहां पे सब्स्टिट्यूट कर दिया है, अगर v को अगर आपने सब्स्टिट्यूट कर दिया है a प्लस बी एल, और यहाँ पे भी आपने अगर सब्स्टिट्यूट कर दिया है a प्लस बी एल, तो ये पूरा का पूरा आपका होल फंक्शन, सो पावर विल बी ए फंक्शन ऑफ ओनली लेंथ।
यानी सिर्फ आर्क लेंथ का फंक्शन हो जाएगा यहाँ पे। और अगर मैं मैथमेटिक्स के हिसाब से देखूं, इफ y इज अ फंक्शन ऑफ x, अगर आपको y का अगर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो लेना पड़ेगा, dy/dx इक्वल टू जीरो लेना पड़ेगा। वैसे यहाँ पे मेरा कंडीशन है, अगर लिखता हूँ सिंस फॉर मैक्सिमम पावर, अगर मैं मैक्सिमम पावर की अगर बात करूं यहाँ पे तो कैसे लिख पाऊंगा, फॉर मैक्सिमम पावर, आपको अगर पावर मैक्सिमम चाहिए एंड पावर इज ओनली ए फंक्शन ऑफ एल, दैट इज आर्क लेंथ है, तो आपको करना पड़ेगा dp/dl इज इक्वल टू जीरो, उसका फर्स्ट डेरिवेटिव आपको यहाँ पे लेना पड़ेगा यहाँ पे। तो ये पूरा फंक्शन ऑफ एल होगा, तो वहां पे आप क्या कर सकते हो, dp/dl ले लोगे, वहां पे डेरिवेटिव लेने के बाद आपको वहां पे इक्वेट करने के बाद एल का कोई वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगा। सपोज वॉट एवर द वैल्यू ऑफ एल, जो भी आपको एल का वैल्यू मिलना होगा यहाँ पे एल का वैल्यू मिल जाएगा, 2 mm, 3 mm, 5 mm, 10 mm, जो भी यहाँ पे आना होगा सॉल्व करके, उस पूरे इक्वेशन को सॉल्व करके यहाँ पे एल का वैल्यू हो जाएगा। एंड दिस वैल्यू ऑफ एल इज नोन एज एल ऑप्टिमम, ये एल के वैल्यू को यहाँ पे एल ऑप्टिमम बोला जाएगा, दैट इज द बेस्ट वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ और ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ। तो इसको मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ यहाँ पे, बेस्ट वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ, बेस्ट वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ, यानी जो आपका आर्क लेंथ होगा उसका बेस्ट वैल्यू होगा, ऑप्टिमम वैल्यू होगा जहां पे पावर मैक्सिमम होने वाला है। जैसे लास्ट टाइम मैंने आपको डिस्कस किया था आपके साथ कि यहाँ पे आर्क लेंथ L1 है जो कि मिनिमम है, छोटा है, और यहाँ पे आर्क लेंथ मैक्सिमम है L2 है। आपका वेल्डिंग पॉसिबल L1 से L2 तक है, यानी अगर आपका आर्क लेंथ L1 से छोटा हो जाता है तो वेल्डिंग नहीं होगा, L2 से बड़ा हो जाएगा तो भी वेल्डिंग नहीं होगा, लेकिन आर्क लेंथ L1 से L2 तक अगर वैरी करेगा तो वेल्डिंग होगा। हो सकता है ये 5 mm हो, 6 mm हो, 7 mm हो, 8 mm हो, 9 mm हो, 10 mm, तो 5 से 10 तक अगर मान लो अगर वेल्डिंग पॉसिबल है तो हर एक पॉइंट पे आपको जो मिलेगा पावर का वैल्यू जो होगा वो अलग अलग मिलेगा। यानी आप आर्क लेंथ अगर डिफरेंट सेट करते हो, 5 mm सेट करते हो, 6, 7, 8, 9, 10, अगर आपका आर्क लेंथ अगर डिफरेंट है तो पावर भी वहां पे आपको डिफरेंट मिलने वाला है। तो आज की क्लास में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि आप कितना आर्क लेंथ रखोगे सो दैट आपको जो पावर आना चाहिए वो मैक्सिमम आना चाहिए। क्या पावर यहाँ पे मैक्सिमम आएगा, क्या यहाँ कहाँ पे पावर मैक्सिमम आना चाहिए, वो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो वही यहाँ पे देख रहा था, इफ पावर इज अ फंक्शन ऑफ एल, सिर्फ अगर आर्क लेंथ का फंक्शन होगा, आप उसका फर्स्ट डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एल अगर जीरो कर देते हो तो वैसे कंडीशन में आपको यहाँ पे एल का कोई वैल्यू वहां पे मिल जाएगा वहां पे, और वो एल का वैल्यू जो होगा उसको हम लोग बोलेंगे ऑप्टिमम और बेस्ट वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ यहाँ पे बोल देंगे। यानी इस आर्क लेंथ पे ही आपको जो पावर मिलने वाला है वो मैक्सिमम पावर मिलने वाला है। उसके बाद अगर मुझे पूछेगा व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर कितना है, तो मैक्सिमम पावर के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे मेरे पास मैक्सिमम पावर का फॉर्मूला आएगा, वैल्यू आएगा एज ए फंक्शन ऑफ एल, वहां पे सब चीज कॉन्स्टेंट होगा, सिर्फ वेरिएबल वहां पे आर्क लेंथ एल होगा, उस एल ऑप्टिमम को वहां पे मैं पुट कर दूंगा और यहां से मुझे मैक्सिमम पावर पता चल जाएगा। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम पावर इन टर्म्स ऑफ वॉट और किलोवाट, जो भी होगा वॉट या फिर किलोवाट में यहाँ पे मैक्सिमम पावर आपको पता चल जाएगा। और ये यहाँ पे पता चलने वाला है मिलीमीटर या सेंटीमीटर, जैसा भी टर्म्स ऑफ प्रॉब्लम होगा वहां पे मिल जाएगा। तो ऐसे कंडीशन में आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं पहले से डिस्कस किया हूं आपके साथ कि क्या बेस्ट या ऑप्टिमम आर्क लेंथ होगा और उस आर्क लेंथ पे आपका मैक्सिमम पावर निकल जाएगा। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम पावर, आपको वेल्डिंग के लिए मैक्सिमम पावर कितना मिलेगा उस आर्क लेंथ पे। तो गेट एग्जाम में कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछता है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम आर्क लेंथ, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बेस्ट आर्क लेंथ, या फिर ऐसा पूछता है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आर्क लेंथ व्हेन वी वांट मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर आप चाहते हो तो क्या आर्क लेंथ होना चाहिए। तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, ऐसा ही तरीका होगा, मैं क्या करूंगा उस पावर को सिर्फ फंक्शन ऑफ एल वहां बना दूंगा, फर्स्ट डेरिवेटिव ले लूंगा, वो एल जो मिल जाएगा वो ऑप्टिमम आर्क लेंथ आपको मिल जाएगा यहाँ पे, राइट। तो ये तो हुआ एक पहला तरीका। लेकिन गेट एग्जाम में और दूसरे भी टाइप से कैसे क्वेश्चन आता है उसको देखेंगे, साथ में आज 2-3 क्वेश्चन डिस्कस भी करने वाला हूं, इसलिए बता रहा हूं। जैसे पहला तो हो गया कि आप ऑप्टिमम आर्क लेंथ निकाल लिए या फिर बेस्ट आर्क लेंथ निकाल लिए ना। सेकंड दूसरा ऐसा देखते हैं, मान लो अगर क्वेश्चन में ऐसा आता है, आपको पूछा व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बेस्ट वोल्टेज, या फिर पूछा आपसे व्हाट इज द वैल्यू ऑफ बेस्ट करंट, तो आप कैसे कर पाओगे। यानी ऑप्टिमम या बेस्ट दोनों वर्ड का मतलब एक ही होता है, आप ऑप्टिमम बोल लो या फिर बेस्ट सुटेबल बोल लो, बात की है। यहाँ पे आप देख पाओगे, जैसे मैंने आर्क लेंथ के लिए आपको बोला कि ठीक है अगर वेल्डिंग आपका L1 से L2 तक अगर पॉसिबल है तो L1 से L2 तक तो आप वेल्डिंग का लेंथ, आर्क लेंथ कुछ भी सेट कर सकते हो, लेकिन कहाँ पे आपका मैक्सिमम पावर मिलने वाला है, व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ एल आर्क लेंथ जहां पे आपको मैक्सिमम पावर मिलेगा। वैसे यहां पे आप देख सकते हो कि V1 से लेके V2 तक आपके पास पॉसिबल रेंज ऑफ वेल्डिंग है फ्रॉम वोल्टेज V1 टू V2, लेकिन यहाँ पे कौन सा वोल्टेज ऐसा होना चाहिए इन बिटवीन V1 टू V2 जहां पे आपके पास जो पावर मिलना चाहिए वेल्डिंग के लिए वो कैसा मिलना चाहिए, मैक्सिमम मिलना चाहिए। या फिर करंट में भी ऐसा हो सकता है, अगर करंट I1 से I2 तक अगर पॉसिबल है वेल्डिंग के लिए, सो व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ करंट इन बिटवीन I1 टू I2, I1 से लेकर I2 के बीच में ऐसा कौन सा करंट का वैल्यू होना चाहिए जहां पे आपका पावर मैक्सिमम होगा या फिर बेस्ट होगा। कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछता है। तो सेकंड मान लो अगर मैं ऐसा बोलता हूं कि अगर गेट एग्जाम में ऐसा प्रॉब्लम होता है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज, अगर ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज क्या आएगा तो कैसे कर सकते हैं यहाँ पे,
मतलब वही है, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज या फिर बेस्ट वैल्यू ऑफ वोल्टेज के निकालने का मतलब यही है। ऐसा कौन सा वोल्टेज है जहां पे पावर आना चाहिए, मैक्सिमम आना चाहिए। सो वी विल डू इन द सेम वे, सिंस वी नो पावर इज इक्वल टू V इंटू आई, पावर जो होता है वो V इंटू आई होता है। तो यहाँ पे मेरे को क्या करना है, ऑप्टिमम वोल्टेज निकालना है। तो लास्ट वाले केस में आप देख लो, मुझे जब ऑप्टिमम लेंथ निकालना था तो मैंने किया पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ ओनली L। तो मैं क्या करता हूं, पूरे मेरे पावर के फंक्शन में सिर्फ और सिर्फ L आना चाहिए। वैसे मैं क्या करूंगा, इस बार मेरे को सिर्फ और सिर्फ क्या लाना है, V लाना है। तो ऐसा कर पाऊंगा, पावर इज इक्वल टू, तो सिर्फ यहां तक रिलेशन को रखूंगा, V का वैल्यू सब्स्टिट्यूट नहीं करूंगा। तो वहां तक रिलेशन मेरे पास कैसा होगा, V मल्टीप्लाइड बाई आई मैक्स मल्टीप्लाइड बाई 1 माइनस V डिवाइडेड बाई V मैक्स हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे ना V का वैल्यू सब्स्टिट्यूट नहीं करूंगा, व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ V, यही रहने देता हूँ। आप यहाँ देख पाओगे I मैक्स जो होगा ये कांस्टेंट वैल्यू हो सकता है, 50, 60, 100, 200 कुछ भी हो। वैसे ही V मैक्स का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, 100, 200, 500, यहाँ पे ऐसे कांस्टेंट होगा। तो 1 कांस्टेंट हो गया, I मैक्स कांस्टेंट, V मैक्स कांस्टेंट। आपके पास जो यहाँ पे वेरिएबल बच रहा है सिर्फ वोल्टेज V, यहाँ पे V बच रहा है। दैट मीन्स हियर पावर इज ओनली अ फंक्शन ऑफ V, दैट इज वोल्टेज। पावर जो है ना सिर्फ वोल्टेज पे डिपेंड कर रहा है, वोल्टेज का फंक्शन है यहाँ पे। और आपको चाहिए व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम, व्हाट इज द बेस्ट वैल्यू ऑफ वोल्टेज चाहिए। दैट मीन्स आपको मैक्सिमम पावर चाहिए। तो मैं ऐसा बोल पाऊंगा, सिंस फॉर मैक्सिमम पावर, अगर आपको पावर अगर मैक्सिमम चाहिए तो वैसे ही करना पड़ेगा, d बाई dv ऑफ पावर शुड बी इक्वल टू 0 फ्रॉम मैथमेटिक्स पॉइंट ऑफ व्यू। इफ y इज अ फंक्शन ऑफ x, और अगर आपको y का वैल्यू अगर मैक्सिमम चाहिए तो आपको dy बाई dx इक्वल टू क्या करना पड़ेगा, 0 करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे dp बाई dv अगर करते हैं, यहाँ पे सिर्फ v का फंक्शन है, तो डेरिवेटिव लेने के बाद आपको यहाँ पे v का वैल्यू मिल जाएगा। दैट मीन्स आपको यहाँ पे v ऑप्टिमम का वैल्यू वहां से सॉल्व करने के बाद मिल जाएगा। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम वैल्यू, ऑप्टिमम और बेस्ट वैल्यू, राइट। तो यहाँ पे आपको ऑप्टिमम और बेस्ट वैल्यू ऑफ वोल्टेज, बेस्ट वैल्यू ऑफ वोल्टेज यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यानी अगर आपको मान लो मैक्सिमम पावर चाहिए फॉर वेल्डिंग, तो वैसे कंडीशन में आपको इतना वोल्टेज सेट करना चाहिए, इतना वोल्टेज पे आपको वेल्डिंग करना चाहिए, सो दैट यू कैन गेट मैक्सिमम पावर। इसलिए इसको बोला जाता है ऑप्टिमम, या फिर इसको बोला जाता है बेस्ट वोल्टेज, यहाँ पे बोला जाता है। थर्ड कंडीशन, इन द सेम वे आपसे पूछा जा सकता है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ करंट फॉर मैक्सिमम पावर, करंट का कितना ऑप्टिमम वैल्यू होगा। तो सेम कंडीशन, सिंस आई नो पावर इज इक्वल टू V इंटू आई, और यहाँ पे इस बार मेरा क्या एम होगा देखना, सिंपल सा फंडा है। जब आपसे लेंथ ऑप्टिमम पूछा, आर्क लेंथ ऑप्टिमम पूछा, तो पावर शुड बी फंक्शन ऑफ ओनली L, ऐसा बोल पाऊंगा। जब आपसे वोल्टेज का ऑप्टिमम वैल्यू पूछा तो सिंपल सी बात है, पावर शुड बी फंक्शन ऑफ V ओनली। अगर आपसे आप पूछ रहा है करंट का ऑप्टिमम वैल्यू पूछ रहा है, तो पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ I ओनली। तो सिर्फ I होना चाहिए, तो कहां से ले पाएंगे, तो V इंटू आई। लेकिन ये V को मुझे रिप्लेस करना पड़ेगा, इस वाले रिलेशन से मैं V को रिप्लेस कर पाऊंगा। अगर आप इस वाले रिलेशन से देखते हो कि कैसे मैं V को रिप्लेस कर पाऊंगा, सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ V फ्रॉम हियर, तो यहां से आप V को क्या निकाल लोगे, 1 माइनस ऑफ I बाई आई मैक्स मल्टीप्लाइड बाई, किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो यहाँ पे V निकालना चाहते हो, दिस विल बी हियर मल्टीप्लाइड बाई V मैक्स। तो यहाँ पे आप V मैक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे, तो यहाँ से आप V सब्स्टिट्यूट कर दोगे इस वाले रिलेशन में, तो V का वैल्यू हो जाएगा आपके पास I मैक्स मल्टीप्लाइड बाई 1 माइनस ऑफ I बाई आई मैक्स, sorry, here not I max, here we have V max, right, V max I 1 minus I by I max multiplied by I, तो ये जो V वाला वैल्यू यहाँ था, इस V के वैल्यू को मैंने यहाँ पे ऐसे सब्स्टिट्यूट कर लिया यहाँ तक, उस रिलेशन से, ये जो रिलेशन था मेरा VI कैरेक्टरिस्टिक्स का, यहाँ से मैंने क्या किया है, V को फाइंड आउट किया है, और उस V को मैंने यहाँ पे लाके सब्स्टिट्यूट कर दिया है, इस वाले में सब्स्टिट्यूट कर दिया है, I एज इट इज यहाँ पे लिख दिया मैंने। अब आप यहाँ पे देख सकते हो V मैक्स जो होता है और I मैक्स जो होता है, ये दोनों एक कांस्टेंट वैल्यू होता है, जो कि ऑलरेडी प्रॉब्लम में गिवन होता है, 100, 50, 200, 300, तो ये दोनों तो कांस्टेंट हो गया। तो इस वाले पूरे इक्वेशन में आप देख सकते हो I इज ओनली अ वेरिएबल, यहाँ पे करंट जो I है सिर्फ वेरिएबल है। सो व्हाट आई कैन से, तो मैं यहाँ पे सोच सकता हूँ, पावर इज ओनली अ फंक्शन ऑफ करंट I, पावर जो सिर्फ और सिर्फ I पे डिपेंड कर रहा है, राइट। इस वाली इक्वेशन में पावर जो है सिर्फ I का फंक्शन है, I पे डिपेंड कर रहा है। सो फॉर मैक्सिमम पावर, अगर मुझे मालूम निकालना है मैक्सिमम अगर पावर निकालना है यहाँ पे, तो मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट डेरिवेटिव d बाई डी आई शुड बी इक्वल टू 0।
सो डी बाई डी आई ऑफ पावर, पावर का फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो ले लेता हूँ वहाँ पे, जीरो लेने के बाद आपके पास क्या हो जाएगा, आई ऑप्टिमम का वैल्यू वहाँ से सॉल्व करने के बाद आ जाएगा। अगर आप इसका फर्स्ट डेरिवेटिव एफ ऑफ आई का अगर फर्स्ट डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो ले लेते हो, कुछ लोग इसको ऐसा भी लिखते हैं एफ डैश ऑफ आई, ऐसा भी लिखते हैं एफ डैश ऑफ आई इज इक्वल टू जीरो, ऐसे लिखते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव को। तो अगर वहाँ से अगर आप एफ डैश ऑफ आई फर्स्ट डेरिवेटिव ऑफ डी पी बाई डी आई जीरो ले लेते हो, तो वैसे कंडीशन में क्या हो जाएगा, आपके पास आई का ऑप्टिमम वैल्यू यानी बेस्ट वैल्यू, ऑप्टिमम और बेस्ट वैल्यू ऑफ करंट, बेस्ट वैल्यू ऑफ करंट आपके पास आ जाएगा। यानी आपके पास करंट का यहाँ पे बेस्ट वैल्यू आ गया है। बेस्ट वैल्यू का सीधा सा मतलब है चाहे आप करंट का बेस्ट वैल्यू, चाहे आप वोल्टेज का बेस्ट वैल्यू, या फिर आप आर्क लेंथ का बेस्ट वैल्यू या फिर ऑप्टिमम वैल्यू का रखते हो, तो वैसे कंडीशन में आपको जो मिलने वाला पावर है वो मिलेगा, मैक्सिमम पावर मिलेगा। तो गेट एग्जाम में जो प्रॉब्लम आता है, जैसे 2 4 5 बार प्रॉब्लम ऑलरेडी गेट एग्जाम में आ चुका है, मैं 2-3 प्रॉब्लम को आज लूंगा भी हो सके तो वहां पे सॉल्व करूंगा यहाँ पे। तो कई बार क्या है, कई बार पूछता है व्हाट इज द ऑप्टिमम आर्क लेंथ, कई बार पूछता है व्हाट इज ऑप्टिमम वोल्टेज, कई बार पूछता है व्हाट इज ऑप्टिमम करंट। तीनों में से कुछ भी पूछ सकता है, बट वो पूछे कुछ भी, राइट, यू डोंट वरी, आपके पास सिर्फ सिंपल सा फंडा है, यानी आपको जो है पावर का ही फॉर्मूला यूज करना है। अगर उसने आपसे पूछा है आर्क लेंथ के बारे में पूछा ऑप्टिमम, तो पावर शुड बी फंक्शन ऑफ एल ओनली और फर्स्ट डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो करना रहता है, बस इतना ही करना रहता है। ऑप्टिमम वोल्टेज के बारे में पूछा है तो वही फॉर्मूला पावर का यूज करेंगे, बट पावर शुड बी फंक्शन ऑफ वी ओनली और उसका फर्स्ट डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो कर देंगे तो वहां से आपको वी ऑप्टिमम मिल जाएगा। लेकिन थर्ड कंडीशन वही चीज आपसे अगर पूछेगा ऑप्टिमम करंट के बारे में पूछेगा तो वही फॉर्मूला यूज करूंगा, दैट पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ ओनली आई मुझे बनाना है, तो v को रिप्लेस करके पावर शुड फंक्शन ऑफ ओनली आई और फर्स्ट डेरिवेटिव के बाद आई ऑप्टिमम वहां से मिल जाएगा। यानी पूछे आपसे कुछ भी, गेट एग्जाम में प्रॉब्लम कुछ भी पूछे, आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल पावर इक्वल टू v इंटू आई लगाना पड़ेगा और वहां पे छोटा सा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, थोड़ा सा रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा कि पावर क्या पूछा है आपसे ऑप्टिमम वैल्यू, पावर उसी का सिर्फ फंक्शन होना चाहिए, दूसरे का फंक्शन नहीं होना चाहिए। इस टाइप से आप क्या करोगे, सिंपल वे में, बेस्ट वे में गेट एग्जाम का प्रॉब्लम क्या कर पाओगे, हैंडल कर पाओगे। बट ध्यान आपको एक चीज और देना है, अगर मान लो आपसे पूछा है व्हाट इज द ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज, तो आपको सिर्फ ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज को ही निकालना है, राइट। लेकिन अगर उसने ऐसा पूछा है व्हाट इज द ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज एज वेल एज व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ पावर, पावर का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, तो वैसे केस में कैसे करेंगे। आपने अगर मान लो dp बाई dv इक्वल टू जीरो किया है, उसका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो करने के बाद आपको वोल्टेज का ऑप्टिमम वैल्यू मिल जाएगा जो कि समथिंग वोल्ट मिलेगा, जो भी मिलना होगा यहाँ पे आपको समथिंग वोल्ट्स में यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ये आपका यहाँ पे प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। अगर आपसे पूछता है व्हाट इज द ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज, तो प्रॉब्लम यहीं पे कंप्लीट हो जाता है। बट अगर उसने साफ साफ अगर ऐसा भी पूछा है what is the optimum value of voltage as well as what is the value of maximum power, तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस ऑप्टिमम वैल्यू को यानी उस बेस्ट वैल्यू को उस पावर के फॉर्मूले में आपको क्या करना पड़ेगा, सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा, सो दैट आपको पावर का मैक्सिमम वैल्यू मिल पाएगा इन वॉट या फिर किलोवाट। जैसे मैं यहाँ पे भी आपको बता रहा थोड़ी देर पहले, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ अगर आपको आर्क लेंथ पूछेगा तो यहीं पे प्रॉब्लम कंप्लीट हो जाएगा गेट एग्जाम में। लेकिन बट अगर आपसे पूछता है व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ पावर ऑल्सो, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, जो आपको बेस्ट वैल्यू मिला हुआ है आर्क लेंथ का, उसको आपको क्या करना पड़ेगा, पावर के फॉर्मूले में फिर से ले जाके क्या करना पड़ेगा, पुट करना पड़ेगा, तो वहां पे आपको मैक्सिमम पावर वॉट या फिर किलोवाट में मिल जाएगा। तो आपको गेट एग्जाम में प्रॉब्लम बनाने में थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए, थोड़ा सा आपको अटेंटिव रहना चाहिए कि आपसे पूछ क्या रहा है। बेसिकली आधे से ज्यादा स्टूडेंट जो होते हैं वो यहीं पे थोड़ा सा गलती कर बैठते हैं, पूछो कुछ और गेट एग्जाम में, बट उसी से रिलेटेड फाइंड आउट कुछ और कर देते हैं, बट ऐसा नहीं करना है। तो आपको क्वेश्चन को एकदम केयरफुली पढ़ना चाहिए, देखना चाहिए आपसे पूछा क्या है गेट एग्जाम में। बेसिकली क्या उसने ऑप्टिमम कंडीशन पूछा है या फिर उसने पूछा उस ऑप्टिमम कंडीशन पे मैक्सिमम पावर कितना आने वाला है। ये दोनों चीज ध्यान देंगे, दो अलग अलग होगा। तो या तो वो पूछ सकता है एल ऑप्टिमम, या तो वो पूछ सकता है वी ऑप्टिमम, या तो पूछ सकता है आई ऑप्टिमम, या फिर वो पूछ सकता है पावर मैक्सिमम पूछ सकता है। तो जो पूछा है, जैसा पूछा है, वैसे भी में आपको क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा। क्वेश्चन को आप केयरफुली गेट एग्जाम में पढ़िए, उसके बाद उसका सॉल्यूशन करिए, यानी उसको रिप्लाई करिए वहां पे। सो लेट्स स्टार्ट। कुछ प्रॉब्लम यहाँ पे देखते हैं हम लोग। यहाँ पे 2-3 प्रॉब्लम देखेंगे यहाँ पे गेट एग्जाम के, प्रीवियस गेट एग्जाम के, ऑन द बेसिस ऑफ दीज कंसेप्ट। इन कंसेप्ट को वहां पे अप्लाई करेंगे और क्वेश्चन को यहाँ पे बनाएंगे। देखते हैं कैसे क्वेश्चन एकदम बेस्ट वे में, ईजी वे में, बहुत ही कम टाइम में आप बना पाओगे, इन फ्यू सेकंड्स सेकंड से। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट प्रॉब्लम, जो कि गेट 2015 से होगा। देखेंगे कैसे उसको इजी वे में, बहुत ही कम टाइम में इसको हम लोग सॉल्व कर पाएंगे, जो कंसेप्ट्स पढ़े हैं उसके बेसिस पे। ए डीसी वेल्डिंग पावर सोर्स हैज ए लीनियर वोल्टेज करंट VI कैरेक्टरिस्टिक विथ ओपन सर्किट वोल्टेज ऑफ 80 वोल्ट एंड ए शॉर्ट सर्किट करंट ऑफ 300 एम्पियर। फॉर मैक्सिमम आर्क लेंथ द करंट इन एम्पियर शुड बी सेट एज डैश। तो ये वाला प्रॉब्लम गेट 2015 में पूछा था। लीनियर VI कैरेक्टरिस्टिक बोल दिया है आपको, पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक बोल दिया है,
वोल्टेज फॉर दिया है ओपन सर्किट 80 वोल्ट दिया है और करंट दिया है आपको शॉर्ट सर्किट के लिए 300। जनरली मैं इसको जो ओपन सर्किट का जो वोल्टेज होता है इसको मैं वी मैक्स बोल लेता हूँ और इसको मैं आई मैक्स यहाँ पे बोल लेता हूँ। मैं लास्ट वाले वीडियो से इस टाइप का सिंबल देते हैं, नोटेशन देते आ रहा हूँ, आप देख सकते हैं। वहाँ पे पूछ रहा है फॉर मैक्सिमम आर्क पावर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ करंट, करंट का क्या वैल्यू होना चाहिए। जैसे मैं अभी भी आपके साथ पढ़ रहा था कि अगर आपसे पूछ रहा है द मैक्सिमम आर्क पावर व्हाट इज द वैल्यू ऑफ करंट, यानी कौन से उस करंट के वैल्यू पे आर्क पावर मैक्सिमम मिलने वाला है, तो वैसे करंट वैल्यू को ऑप्टिमम, वैसे करंट के वैल्यू को ऑप्टिमम वैल्यू बोला जाता है या फिर बेस्ट वैल्यू बोला जाता है। यानी इस करंट के बेस्ट वैल्यू पे यानी ऑप्टिमम वैल्यू पे आपका आर्क पावर जो आने वाला है मैक्सिमम आने वाला है। इसका मतलब आपसे पूछा है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ आई ऑप्टिमम, कितना होना चाहिए यहाँ पे। तो देखते हैं कैसा होगा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे रिलेशन जो मेरे पास होता है, जो मैं यूज करूंगा लीनियर वी आई कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए, तो वो होता है आई बाई आई मैक्स होता है प्लस v बाई वी मैक्स इज इक्वल टू 1। ये वाला रिलेशन यहाँ पे मेरे पास होता है। यहाँ से पुट कर लेता हूँ तो मेरे पास आ जाएगा i बाई आई मैक्स जिसका वैल्यू दिया हुआ है 300 प्लस v बाई वी मैक्स का वैल्यू दिया हुआ है 80। जैसे मैं बार बार आपसे डिस्कस भी कर रहा था थोड़ी देर पहले कि आई मैक्स और वी मैक्स जनरली क्या होता है, कांस्टेंट वैल्यू होता है, दिया होता है प्रॉब्लम में कि कहाँ पे आई मैक्स और कहाँ पे वी मैक्स है करके, इज इक्वल टू 1। अब देखो यहाँ पे मेरे से पूछा है व्हाट इज द ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ करंट, करंट का वैल्यू ऑप्टिमम वैल्यू पूछा है। तो जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले ही आपसे डिस्कस कर रहा था, अगर ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ करंट पूछा है सो पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ ओनली आई, पावर सिर्फ आई का फंक्शन होना चाहिए। तो देखते हैं, सिंस आई नो पावर इज इक्वल टू V इंटू आई, आर्क पावर देख रहा हूँ V इंटू आई, वोल्टेज इंटू करंट। अब यहाँ पे V भी है I भी है, लेकिन मेरे को जो निकालना है वो सिर्फ I निकालना है। दैट मीन्स पावर शुड बी फंक्शन ऑफ ओनली I, V नहीं होना चाहिए वहां पे। तो V को क्या करूंगा, इस वाले रिलेशन से क्या करूंगा, V को मैं रिप्लेस कर दूंगा। तो इस वाले रिलेशन से अगर मैं V को फाइंड आउट करना चाहता हूँ सो इट विल बी 1 माइनस ऑफ I बाई 300 हो जाएगा यहाँ पे, और मल्टीप्लाइड बाई कितना हो जाएगा यहाँ पे बताना 80 हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास V का वैल्यू हो जाएगा। इस V के वैल्यू को यहाँ पे मैं सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। सो पावर इज इक्वल टू V इंटू आई हो जाएगा। तो ये हो जाएगा I मल्टीप्लाइड बाई 80 मल्टीप्लाइड बाई ये हो जाएगा 1 माइनस ऑफ I बाई 300 हो जाएगा। यहाँ पे ऐसा हो जाएगा और पावर विल बी इक्वल टू, तो ये I को अगर अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो ऐसा हो जाएगा I माइनस आई स्क्वायर डिवाइडेड बाई 300 हो जाएगा और मल्टीप्लाइड बाई कितना हो जाएगा 80 हो जाएगा। तो ये तो पावर का वैल्यू हो गया एंड दिस पावर इज ओनली अ फंक्शन ऑफ आई। यहाँ पे आप देख सकते हो कि पावर जो है वो सिर्फ और सिर्फ आई का फंक्शन है। यहाँ पे वेरिएबल सिर्फ आई है, यहाँ पे बाकी सब कांस्टेंट टर्म्स है यहाँ पे। और आपको चाहिए मैक्सिमम पावर, तो आपको फर्स्ट डेरिवेटिव दैट इज dp बाई डी आई इज इक्वल टू 0 करना चाहिए। यहाँ पे आप ले लो फर्स्ट डेरिवेटिव, इसको 0 ले लो तो कैसा होता है ना, आई का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा, x का डेरिवेटिव होता है 1, तो आई का डेरिवेटिव कितना हो गया 1 हो गया। सो 1 माइनस ऑफ आई स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना आएगा बताना, 2i आ जाएगा यहाँ पे, डिवाइडेड बाई कितना होगा 300 हो जाएगा यहाँ पे, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे आपको दिया हुआ 80, तो उसका डेरिवेटिव नहीं होगा, कोफिशिएंट हुआ मल्टीप्लाइड एंड दिस वैल्यू इज इक्वल टू 0, क्योंकि आपने dp बाई डी आई यानी पावर का फर्स्ट डेरिवेटिव इक्वल टू आपको 0 लेना है। सो दिस वैल्यू इक्वल टू 0, 80 वहाँ पे डिनोमिनेटर में चला जाएगा, 0 हो जाएगा, तो आपको इससे बच जाएगा 1 माइनस 2i डिवाइडेड बाई 300 इज इक्वल टू 0। तो इस टाइप से कैसे हो जाएगा, आपके पास हो जाएगा यहाँ पे 2i डिवाइडेड बाई 300 इज इक्वल टू यहाँ पे जो आपके पास होना है दैट इज इक्वल टू 1 हो जाना है। तो i का वैल्यू जो आ जाएगा आपके पास 300 मल्टीप्लाई हो जाएगा, दैट इज 300 डिवाइडेड बाई 2 नीचे में आ जाएगा यहाँ पे। तो i ऑप्टिमम, यहाँ से i ऑप्टिमम का जो आपके पास वैल्यू आ जाएगा दैट इज इक्वल टू 150 एम्पियर। तो i ऑप्टिमम का जो वैल्यू आ गया आपके पास 150 एम्पियर यहाँ पे आ गया है। तो ये जो प्रॉब्लम था गेट 2015 में न्यूमेरिकल डेटा टाइप का प्रॉब्लम था, जहाँ पे आपके पास मल्टीपल चॉइस नहीं था, आपको फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ था, वहाँ पे आप 150 वहाँ पे आप एंटर कर सकते थे। एम्पियर में करंट आपसे पूछा था, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ करंट आपसे पूछा था, 150 एम्पियर यहाँ पे हो सकता है। तो यहाँ पे तो गेट एग्जाम का प्रॉब्लम यहाँ पे कवर हो गया, मैंने सॉल्व कर दिया, इसका आंसर भी यहाँ पे आ गया। बट ऐसा भी हो सकता था कि आपसे वो आई ऑप्टिमम पूछने के साथ साथ अगर ऐसा पूछ देता and also find out what is the maximum value of पावर का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा। अगर ये भी आपसे मान लो अगर पूछ देता, यहाँ पे नहीं पूछा है, यहाँ पे तो सिर्फ यहीं तक आपको सॉल्व करना था, ये राइट आंसर इस वाले प्रॉब्लम का। बट अगर मान लो साथ में पूछ देता एंड ऑल्सो फाइंड आउट व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट एट दिस वैल्यू ऑफ, व्हाट इज द मैक्सिमम वैल्यू पावर एट दिस वैल्यू ऑफ करंट, तो वैसे कंडीशन में इस करंट के वैल्यू को यानी इस ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ करंट के वैल्यू को मुझे क्या करना पड़ेगा, पावर के फॉर्मूले में जो मेरा पावर का फॉर्मूला था वहां पे सब्स्टिट्यूट करना पड़ेगा। यानी आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो 150 जो है आई ऑप्टिमम का वैल्यू आया बेस्ट वैल्यू, इसको मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करूंगा, यहाँ पे 150 सब्स्टिट्यूट करूंगा, यहाँ पे 150 सब्स्टिट्यूट करूंगा और थोड़ा सा कैलकुलेशन करूंगा मैथमेटिक्स, तो वो सॉल्व हो जाएगा। और वहां से सॉल्व होने के बाद
मेरे पास जो वैल्यू आने वाला है वो इस टाइप से आ जाएगा। जैसे मान लो यहाँ पे मैंने 150 पुट किया है, माइनस 150 स्क्वायर डिवाइडेड बाई 300 और मल्टीप्लाइड बाई कितना है यहाँ पे 80, यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है। तो सॉल्व करने के बाद जो मेरे पास पावर यानी जो पी मैक्स मिलेगा, पावर का जो मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगा वो मिल जाएगा मेरे पास 6000 वाट आ जाएगा मेरे पास, जिसको मैं चाहूँ तो लिख सकता हूँ पी मैक्स, मैक्सिमम पावर लिख सकता हूँ 6 किलो वाट यहाँ पे लिख सकता हूँ। तो ये 6 किलो वाट जो हो जाएगा वहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू ऑफ, यानी पावर का मैक्सिमम वैल्यू जो मिल गया वहाँ पे वो 6 किलो वाट वहाँ मिल गया। तो अगर मान लो आपसे मैक्सिमम वैल्यू पूछा होता पावर का तो आप वहाँ पे बता पाते कि 6 किलो वाट पे हो रहा है, बट नहीं पूछा इस वाले प्रॉब्लम में, तो आप यहीं पे आंसर आ जाएगा आपका 150 एम्पियर आ जाएगा। तो इस टाइप से प्रॉब्लम को बना पाओगे। तो यहाँ पे मैं अपना सेकंड वाला प्रॉब्लम स्टार्ट करता हूँ जो कि गेट 2007 से है। इसको भी सॉल्व करेंगे, उसी कंसेप्ट पे देखेंगे कैसे सॉल्व कर पाएंगे। द डीसी पावर सोर्स फॉर आर्क वेल्डिंग हैज द कैरेक्टरिस्टिक 3V plus I is equal to 240 where V voltage and I current in ampere. For maximum arc power at the electrode, voltage should be set at 20 volt, 40 volt, 60 volt and 80 volt. तो देखेंगे ये प्रॉब्लम जो है गेट 2007 में पीआई में आया हुआ है। इस प्रॉब्लम को भी सॉल्व करते हैं। यहाँ पे जनरली हम लोग को क्या रहता है, वी मैक्स और आई मैक्स दिया रहता है, यानी वोल्टेज फॉर ओपन सर्किट, करंट फॉर शॉर्ट सर्किट दिया रहता है, तब हम रिलेशन खुद बनाते हैं अपने से। बट यहाँ पे ऐसा नहीं, पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक का रिलेशन आपको दे दिया है 3V plus I इक्वल टू 240, तो आपको बनाने की जरूरत भी नहीं है। यहाँ पे फॉर मैक्सिमम आर्क पावर आपसे पूछा है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ वोल्टेज, यानी V ऑप्टिमम आपसे पूछा है। यहाँ पे व्हाट इज द ऑप्टिमम, व्हाट इज द बेस्ट वैल्यू ऑफ वोल्टेज आपसे पूछा है, क्योंकि ऐसा वोल्टेज जहाँ पे पावर मैक्सिमम आए उस वोल्टेज को ऑप्टिमम या बेस्ट वोल्टेज ही बोलना पड़ेगा आपको, यानी ऑप्टिमम वोल्टेज आपसे निकालने के लिए बोला, 4 ऑप्शंस भी दिए हुए हैं। तो सिंपल सी बात है यहाँ पे, सिंस आई नो दैट पावर इज इक्वल टू V इंटू आई, दैट इज आर्क पावर, और आपको जो है V का वैल्यू निकालना है, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ V निकालना है, सो पावर शुड बी अ फंक्शन ऑफ ओनली V। तो I को आपको यहाँ से हटाना पड़ेगा, रिप्लेस करना पड़ेगा। तो इस वाले से एक काम करता हूँ मैं, अगर I का वैल्यू निकालूंगा तो यह आ जाएगा I इज इक्वल टू 240 माइनस 3V आ जाएगा। तो ये मैं ये वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर सकता हूँ। सो पावर इज इक्वल टू, सो V इंटू आई, और I जो है मेरे पास वो आ रहा है यहाँ पे 240 माइनस 3V यहाँ पे आ जा रहा है, और आई कैन राइट पावर इज इक्वल टू 240V माइनस 3V स्क्वायर, ऐसा भी यहाँ पे लिख सकता हूँ। तो ये तो पावर का वैल्यू है। अगेन पावर इज फंक्शन ऑफ ओनली V। देखो आप यहाँ पे सिर्फ V अननोन है यहाँ पे, तो आपको अगर मैक्सिमम पावर चाहिए तो आपको वही करना पड़ेगा, dp बाई dv इज इक्वल टू 0। फर्स्ट डेरिवेटिव आपको 0 लेना पड़ेगा यहाँ पे। चलो डेरिवेटिव लेते हैं, 240 तो कोएफिशिएंट नहीं होगा, v का कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सिर्फ कितना 240 माइनस 3 का होना नहीं है, और v स्क्वायर का जो हो जाएगा 2v हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 6v इज इक्वल टू 0। तो मैंने कर दिया dp बाई dv इज इक्वल टू 0, और यहाँ से अगर मैं सॉल्व करूंगा तो यहाँ पे मेरा v का वैल्यू, जिसको मैं v ऑप्टिमम बोल सकता हूँ, v का वैल्यू सॉल्व करने के बाद मेरे पास आ जाएगा यहाँ पे 40 वोल्ट आ जाएगा। तो ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज जो आ गया मेरे पास यहाँ पे 40 वोल्ट आ गया है। तो आप यहाँ पे देखोगे 4 ऑप्शंस भी दिए थे यहाँ पे, तो ऑप्शन बी जो हो जाएगा 40 वोल्ट, इसका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि मैं आपको समझा के भी बता रहा हूँ, तो मैं हार्डली 1 सेकंड मतलब 1 मिनट भी नहीं ले रहा हूँ। तो आप गेट एग्जाम में जब इस टाइप की प्रॉब्लम को बनाओगे तो आपको बहुत ही कम टाइम लगेगा, विद इन सेकंड्स आप इसको एकदम ईजी वे बना पाओगे। कभी 1 मार्क्स में आता है प्रॉब्लम, कभी 2 मार्क्स में आता है प्रॉब्लम, तो 1 मार्क्स आए या फिर 2 मार्क्स में आए, आप बहुत ही इजीली गेट एग्जाम में उस 1 मार्क्स को या 2 मार्क्स को गेन कर पाओगे विद इन फ्यू सेकेंड्स। हो सकता है 10 सेकंड 20 सेकंड के आसपास, या मैक्सिमम 30 सेकंड में आप इसको बना लोगे गेट एग्जाम में। अगर आपका कंसेप्ट एकदम बेस्ट वे में आपको पहले से पता है कि क्या मुझे ऑप्टिमम वोल्टेज निकालना है, ऑप्टिमम करंट निकालना है या ऑप्टिमम आर्क लेंथ निकालना है, तो जो निकालना है उसके वे में आप थोड़ा सा प्रोसीड करो और इजी वे में आप वहाँ पे निकाल लोगे। तो इसका राइट आंसर तो हो गया यहाँ पे 40 वोल्ट हो गया है। और तीसरा प्रॉब्लम यहाँ पे देखेंगे हम लोग, यहाँ पे थर्ड वाला प्रॉब्लम लेते हैं, जिसमें देखते हैं कि हो सकता है बहुत सारी चीज़ उसमें निकालनी हो, वैसा कोई प्रॉब्लम लेंगे यहाँ पे थर्ड प्रॉब्लम। सो स्टार्ट अवर थर्ड प्रॉब्लम। ओके, तो मैं थर्ड प्रॉब्लम यहाँ पे ले रहा हूँ जो कि गेट 1989 से मैकेनिकल में आया हुआ है। बट कई बार स्टूडेंट ऐसे सोचते हैं कि मैं गेट 2019 या 20 में अपियर होने वाला हूँ, सो वाई शुड आई गो फॉर दीज ओल्ड प्रॉब्लम्स। बट ऐसा नहीं है। मैंने जब कास्टिंग में भी आपको इस टाइप का कोई प्रॉब्लम राइजर डिजाइन में जो आपको बताया था, उस समय मैं आपको सेम रीजन आपको बताया था कि देखो हम लोग अभी गेट एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं बेस्ट वे में, तो हमको नहीं पता गेट एग्जाम में आने वाला क्या है। हम लोग भी अगर सीख रहे हैं बेस्ट वे में, तो हमारा काम है कंसेप्ट को सीखना। वैसे भी प्रॉब्लम जो है एज इट इज रिपीट होने वाला नहीं है, बट उसका जो कंसेप्ट होता है उसी बेस पे प्रॉब्लम आता है। यानी हम लोग पहले से प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कैसा कंसेप्ट होगा, कैसे प्रॉब्लम आने वाले हैं,
किस कंसेप्ट पे आएगा, आपको किस डायरेक्शन में प्रोसीड करना चाहिए। आप जैसी कैटेगरी में प्रॉब्लम देखो तो आपके माइंड में सबसे पहले क्या स्ट्राइक करना चाहिए, उसको किस वे में सॉल्व करेंगे करके। तो इन सभी चीज़ों को अगर आपको बेस्ट वे में अगर सीखना है तो कोई ज़रूरी नहीं कि वो आपको प्रॉब्लम जो वो 1989 का है, 90 का है, 95 का है या 2000 से पहले का प्रॉब्लम है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जहाँ पे भी बेस्ट प्रॉब्लम आपको दिख रहा है, जहाँ पे आप सीख सकते हो, उसमें बहुत सारे डेटा को अगर पूछा गया है तो आप सभी चीज़ों को सीख के बना सकते हो, सो दैट आज के टाइम पे उसी से सिमिलर एक प्रॉब्लम आएगा, उसी कंसेप्ट पे आएगा जो कि छोटा डेटा के बेसिस पे आएगा, आप उसको जल्दी बना लोगे। दैट्स वाई मैं इस प्रॉब्लम को यहाँ पे ले रहा हूँ सीखने के बेसिस पे, ताकि हम बहुत अच्छे से सीख पाएंगे इस प्रॉब्लम में क्या क्या निकालना चाहिए और आज के टाइम पे आएगा तो उसको कैसे हैंडल करना चाहिए करके। सो लेट्स स्टार्ट दिस प्रॉब्लम फ्रॉम 1989। An arc welding DC power source has a linear power source characteristic with open circuit voltage VO equal to 180 volts and short circuit current IS equal to 1000 ampere. The voltage length characteristics of arc is given by V is equal to 20 plus 4L volts, where L is the arc length in mm. Calculate the optimum length of arc for obtaining maximum arc power at welding. What voltage and current setting should be done on the power source for maximum arc power? देखेंगे इस वाले प्रॉब्लम को, गेट 1989 वाले प्रॉब्लम को। यहाँ पे बहुत सारा चीज़ पूछा है, यहाँ पे आप देख पाओगे लीनियर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स आपको दिया हुआ है, ओपन सर्किट का आपको वोल्टेज दिया है जिसको जनरली मैं वी मैक्स के नाम से यहाँ पे बोलता हूँ, तो लिख लेता हूँ यहाँ पे मैं, और शॉर्ट सर्किट का करंट दिया हुआ है जिसको जनरली मैं आई मैक्स यहाँ पे बोलता हूँ, दोनों दिया 80 वोल्ट 1000 एम्पीयर दिया हुआ है। साथ में आपका जो रिलेशन दिया है वोल्टेज और आर्क लेंथ का रिलेशन भी दिया हुआ है, V इज इक्वल टू 20 प्लस 4L दिया हुआ है, जहाँ पे बोला है आर्क लेंथ जो है वो mm के टर्म्स में आपको रखना है रहेगा, और वोल्टेज जो है वो किस में रहेगा, वोल्ट में रहेगा। आपसे जो पूछा है 3 चीज़ पूछा है, पहला पूछा है कि ऑप्टिमम आर्क लेंथ कितना है इन टर्म्स ऑफ mm, दूसरा आपसे पूछा है ऑप्टिमम जो है वो वोल्टेज कितना है, ऑप्टिमम जो है वो करंट कितना है ये पूछा है, और साथ में यहाँ पे ऐसा मैक्सिमम पावर कितना है, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ मैक्सिमम पावर इन टर्म्स ऑफ वॉट और किलोवाट, ये भी मान लो यहाँ पे मुझे निकालना है। इतने सारी चीज़ निकालने के लिए बोला है यहाँ पे। गेट 1989 का प्रॉब्लम है, दैट मीन्स उस टाइम पे कन्वेंशनल टाइप का प्रॉब्लम होता था, तो सभी चीज़ को यहाँ पे कोई ऑप्शंस नहीं होगा, आप मल्टीपल चॉइस नहीं होगा, आपको सभी चीज़ को सॉल्व करके फाइंड आउट करना पड़ेगा, ऐसा करना पड़ेगा। तो स्टार्ट करते हैं 1 बाई 1। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले जो मुझे निकालने बोला है इस वाले प्रॉब्लम में, वो क्या निकालने बोल रहा है बताना, ऑप्टिमम आर्क लेंथ निकालने बोल रहा है। तो अगर मैं ऑप्टिमम आर्क लेंथ निकालने की कोशिश करूंगा, जैसे मैं आपको पढ़ाया था, मान लो अगर मैं उसी तरीके से अगर प्रोसीड करना चाहता हूँ, राइट, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, क्या बोलूंगा, पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ एल ओनली बोलूंगा, क्योंकि मुझे निकालना क्या बताना, ऑप्टिमम आर्क लेंथ निकालना है, तो मैं ऐसा बोल पाऊंगा पावर शुड बी ए फंक्शन ऑफ ओनली आर्क लेंथ बोलूंगा। उसके बाद बोलूंगा dp बाई dl जो है उसको 0 करेंगे और यहाँ से l ऑप्टिमम को क्या करेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे, तो आपका पहला वाला पार्ट सॉल्व हो जाएगा। बट ऐसा नहीं करेंगे, राइट, जैसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट और बहुत सारे लोग इस टाइप का सोल्यूशन देते हैं, राइट, और स्टूडेंट्स को फॉलो करता है, बट ऐसा नहीं है, चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं वैसे करने से, क्योंकि जब आप पावर शुड बी फंक्शन ऑफ एल जब आप निकालने लगते हो ना, तो वैसे कंडीशन में क्या होता है कि चीज़ें कॉम्प्लिकेट हो जाती है, इक्वेशंस बहुत लार्ज हो जाते हैं, उसको सॉल्व करना आपके लिए थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है। इट्स बेटर कि हम लोग क्या करेंगे, ऐसे में प्रोसीड नहीं करेंगे हम लोग जैसे बाकी लोग प्रोसीड करते हैं। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, या तो V ऑप्टिमम निकाल लेंगे या फिर I ऑप्टिमम निकाल लेंगे, वो निकालना इजी होता है एज कम्पेयर टू L ऑप्टिमम, और वहां से फिर इस इक्वेशन को यूज करके हम लोग क्या करेंगे, L ऑप्टिमम को निकाल लेंगे। देखते कैसे करते हैं। चलो मैं सबसे काम करता हूँ, सबसे पहले मैं V ऑप्टिमम निकालता हूँ, क्योंकि अल्टीमेटली मुझे V ऑप्टिमम तो चाहिए ही चाहिए, और उसके बाद इस रिलेशन को यूज करके क्या करूंगा, L ऑप्टिमम निकाल लूंगा वहां पे। देखेंगे कैसे करेंगे। तो सिंस आई नो आपको लीनियर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक दिया हुआ है, V max I max दिया हुआ है, सिंस आई नो दैट I by I max प्लस V by V max इज इक्वल टू 1, ऐसा होता है यहाँ पे। दैट मीन्स I by I max का वैल्यू आपको दिया है 1000 प्लस V by V max का वैल्यू 80 इज इक्वल टू 1, यहाँ पे ऐसा दिया हुआ है। सपोज मैं निकालना चाहता हूँ, सिंस आई नो पावर इज इक्वल टू V इंटू I, और अगर मैं निकालना चाहता हूँ सबसे पहले ऑप्टिमम वोल्टेज अगर निकालना चाहता हूँ, सो दिस पावर शुड बी अ फंक्शन ऑफ ओनली V। ये जो पावर का जो वैल्यू है वो सिर्फ V का फंक्शन होना चाहिए, वहाँ पे I नहीं होना चाहिए। I को रिप्लेस करता हूँ, I को हटाता हूँ, तो यहाँ से I कैसा हो जाएगा बताना। यहाँ से अगर I निकालना चाहूँगा, सो दिस वैल्यू 1 माइनस V बाई 80 मल्टीप्लाइड बाई कितना हो जाएगा बताना, यहाँ पे 1000 ऐसा हो जाएगा। तो इस I के वैल्यू को मैं क्या करूँगा, इस पावर में यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दूंगा। सो पावर शुड बी इक्वल टू V इंटू I, दैट मीन्स V इंटू I, और I का वैल्यू कितना है 1 माइनस V बाई 80 मल्टीप्लाइड बाई कितना हो जाएगा, यहाँ पे 1000 हो जाएगा। और पावर शुड बी इक्वल टू, मल्टीप्लाई कर दूंगा अंदर ब्रैकेट में यहाँ पे,
v माइनस वी स्क्वायर बाई 80 और ये हो जाएगा मल्टीप्लाइड बाई 1000 हो जाएगा। तो यहाँ से आपके पास आ गया पावर का वैल्यू आ गया, एंड दिस पावर इज ओनली फंक्शन ऑफ v। 1000 और 80 कांस्टेंट है तो यहाँ पे सिर्फ v बच गया वेरिएबल। तो यहाँ पे जो आपके पास वेरिएबल बच गया है वो सिर्फ v बच गया है, और मुझे यही निकालना है व्हाट इज द v ऑप्टिमम वैल्यू। तो क्या कर पाऊंगा यहाँ पे बताया ना, तो ये हो जाएगा dp बाई dv इज इक्वल टू हो जाएगा 0। तो ले लेते हैं फर्स्ट डेरिवेटिव ले लेते हैं, इसका कोएफिशिएंट का तो होना नहीं, फर्स्ट डेरिवेटिव ले लेंगे यहाँ पे। तो ये हो जाएगा यहाँ पे 1 माइनस 2v डिवाइडेड बाई 80 और 1000 वैसे ही मल्टीप्लाइड में आ जाएगा यहाँ पे इज इक्वल टू 0। 1000 यहाँ जाके 0 हो जाएगा डिनोमिनेटर में, तो मेरे पास जाएगा 1 माइनस ऑफ 2v बाई 80 इज इक्वल टू 0 हो जाएगा। सॉल्व करूंगा इसको तो v का वैल्यू आ जाएगा मेरे पास 40 वोल्ट आ जाएगा। तो v यहाँ पे मेरे पास आ गया 40 वोल्ट्स आ गया, जिसको मैं चाहूँ तो v ऑप्टिमम लिख सकता हूँ। सो दिस इज द ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज। ये वोल्टेज का ऑप्टिमम वैल्यू आ गया 40 वोल्ट आ गया है। तो मैं यहाँ पे इसको निकाल लिया हूँ, ऑप्टिमम वैल्यू ऑफ वोल्टेज तो मैं निकाल लिया हूँ 40 वोल्ट। अब मुझे मान लो लेंथ ऑप्टिमम निकालना है, तो ये वाला रिलेशन यूज कर लेता हूँ, v इज इक्वल टू 20 प्लस 4l। अगर मैं उसको यूज करूंगा, सिंस आई नो दैट v इज इक्वल टू 20 प्लस 4l, 20 प्लस 4l इसको यूज करता हूं। सो व्हाट इज v ऑप्टिमम, तो आपके पास v ऑप्टिमम कितना है बताना, 40 है, यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर दो v ऑप्टिमम 40 इज इक्वल टू 20 प्लस 4l। अब यहाँ से सॉल्व करोगे तो यहाँ से आपको l का वैल्यू जो मिल जाएगा वो मिल जाएगा 5 mm यहाँ पे मिल जाएगा। सो व्हाट इज दिस l, तो यहाँ पे जो आप l जो फाइंड आउट कर रहे हो दिस इज नथिंग बट l ऑप्टिमम, क्योंकि ये l ऑप्टिमम आपको कब मिला है, जब आपने v के जगह v ऑप्टिमम को आपने सब्स्टिट्यूट किया है, इसीलिए आपको जो l मिल रहा है वो L ऑप्टिमम मिल रहा है। तो L ऑप्टिमम मतलब बेस्ट आर्क लेंथ से जो मिलेगा वो 5 mm का आपको बेस्ट आर्क लेंथ यहाँ पे मिल जाएगा, ऐसा यहाँ बोल पाऊंगा। तो आप देखो आप दो चीज निकाल चुके हो, आपका जो V ऑप्टिमम इसका वैल्यू आप 40 वोल्ट निकाल लिए हो, L ऑप्टिमम आप 5 mm निकाल लिए हो, बच गया आपका I ऑप्टिमम और मैक्सिमम पावर आपका निकालना बच गया है। तो एक काम करेंगे, मैं इन दो ऑप्टिमम वैल्यूज को ना I ऑप्टिमम के फॉर्मूले में पुट कर देता हूँ I के वैल्यू में। तो ये आपका रिलेशन है I का, जहाँ पे करंट का रिलेशन है I इज इक्वल टू 1 माइनस वी बाई 80 मल्टीप्लाइड बाई 1000। तो V का वैल्यू तो मेरे को आ गया ना, V ऑप्टिमम कहाँ गया, V ऑप्टिमम 40 वोल्ट आ गया, उस वाले रिलेशन में डाल देता हूँ यहाँ पे, कैसा हो जाएगा। सो I ऑप्टिमम अगर मुझे निकालना है तो वैसे कंडीशन में जहाँ पे भी V है यहाँ पे उसके जगह V ऑप्टिमम सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा 1 माइनस V ऑप्टिमम दैट इज 40 डिवाइडेड बाई कितना दिया हुआ है 80 और मल्टीप्लाइड बाई कितना यहाँ पे बताना 1000 है यहाँ पे। तो इस कंडीशन में आपके पास जो I ऑप्टिमम का वैल्यू जो आ जाएगा दैट विल बी इक्वल टू 500 एम्पियर। तो आपका I ऑप्टिमम आ गया 500। तो आप देख पाओगे मेरे पास V ऑप्टिमम भी आ गया है, I ऑप्टिमम भी आ गया है और L ऑप्टिमम भी आ गया है। तीनों का ऑप्टिमम वैल्यू यहाँ पे मैं फाइंड आउट कर चुका हूँ। यहाँ पे लास्ट वैल्यू जो मुझे फाइंड आउट करना है दैट इज मैक्सिमम पावर। अब मैं लास्ट वैल्यू मैक्सिमम पावर निकालना चाहता हूँ, तो मैक्सिमम पावर क्या होगा, ऑप्टिमम कंडीशन भी आपको मैक्सिमम पावर मिलता है, तो V इंटू आई लिखने के मैं लिखूंगा V ऑप्टिमम मल्टीप्लाइड बाई I ऑप्टिमम में यहाँ पे लिखना चाहूंगा, राइट। क्योंकि मेरे को पता है कि जो ऑप्टिमम वैल्यूज होती हैं, जो बेस्ट कंडीशन होता है, ऑप्टिमम कंडीशन होता है, वहीं पे आपका पावर जो है कैसा हो सकता है, मैक्सिमम हो सकता है। तो यहाँ पे देखो V ऑप्टिमम आपको मिल रहा है यहाँ पे 40 वोल्ट, I ऑप्टिमम 500, तो यहाँ पे लिख देता हूँ 40 वोल्ट मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे लिख देता हूँ 500, तो ये जो आ जाएगा वो आ जाएगा, राइट। तो यहाँ पे आपके पास जो आ रहा है ये 20,000 वोल्ट आ जा रहा है, 20,000 वॉट आ जा रहा है यहाँ पे, और इसको आप किलो वॉट में कन्वर्ट करना चाहोगे तो 20 किलोवाट आ जाएगा। सो दिस इज द वैल्यू ऑफ P मैक्स, यानी आपको अगर मैक्सिमम पावर निकालना है तो मैक्सिमम पावर आपके पास आ गया है 20 किलोवाट यहाँ पे आ जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपने लेंथ को अगर 5 mm ही रखा है, अगर आपने लेंथ को आर्क लेंथ को 5 mm ही रखा है, तो वैसे कंडीशन में करंट जो होगा ऑप्टिमम 500 हो जाएगा और वोल्टेज होगा ऑप्टिमम वो 40 वोल्ट हो जाएगा। क्योंकि जो मैं आपको लास्ट वाले वीडियो में जो आपके साथ डिस्कस किया था वहां मैं आपको बोला था कि आपके पास कंट्रोल में क्या, आप किस चीज को कंट्रोल कर सकते हो। तो आर्क लेंथ, मान लो ये वर्क पीस और यहाँ पे इलेक्ट्रोड है, तो आप आर्क की लेंथ को, यानी दोनों के बीच का जो गैप है आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। आर्क लेंथ अगर आप 5 mm रखे हो तो वो ऑप्टिमम कंडीशन है, उसे थोड़ा भी कम कर दिए या थोड़ा भी ज्यादा कर दिए तो वो ऑप्टिमम कंडीशन नहीं होगा और आपको मैक्सिमम पावर नहीं मिल पाएगा। तो बेसिकली एक जो वेल्डिंग में जो ऑपरेटर होता है जिसको वेल्डिंग करना है वो कंट्रोल करता है, आर्क लेंथ को चेंज करता है, कम करता है या फिर ज्यादा करता है। अगर वो आर्क लेंथ जो है बेस्ट वे में अगर रख पाता है जितना चाहिए, अगर मान लो मैंने उसको इंस्ट्रक्शन दे दिया है कि आपको आर्क लेंथ जो 5 mm रखना है, उस वेल्डिंग वाले ऑपरेटर को तो उसको 5 mm रखना चाहिए।
तभी जाके मैक्सिमम पावर वहाँ पे मिल पाएगा। अगर वो थोड़ा भी चेंज कर दिया अपने हिसाब से तो मैक्सिमम पावर वहाँ पे नहीं मिल पाएगा। तो इस टाइप से हमने ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया, पूरा ऊपर प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। यहाँ पे बनाने को बहुत कुछ था, इस प्रॉब्लम में आप बहुत कुछ फाइंड आउट कर लिए हो। तो आगे फ्यूचर गेट एग्जाम में कैसा होगा, मान लो आप 19 दे रहे हो या फिर आप 20 गेट एग्जाम दे रहे हो, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, जब आपके पास जब प्रॉब्लम वहां पे आएगा तो आपके लिए चीजें बहुत इजी हो जाएंगी वहां पे, कि आप सब चीज जानते हो बेस्ट वे में, एकदम तेजी वे में, क्योंकि आप प्री प्लान वे में रहोगे। ऐसा क्वेश्चन आना है तो ऐसे ही उसको सॉल्व करना चाहिए, उस में आप उसको क्या कर लोगे, सॉल्व कर लोगे। तो यहाँ पे मैं क्या लास्ट वाली वीडियो में मैं स्टार्ट किया था, वेल्डिंग स्टार्ट किया था, जहां से मैं आपको VI कैरेक्टरिस्टिक पढ़ाया था, राइट। फिर वोल्टेज और आर्क लेंथ के बारे में आपको पढ़ाया, राइट। ये सभी चीज मैं आपको बताया। उसके बाद यहाँ पे आज ऑप्टिमम कंडीशन बता लिया हूँ। तो आप न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही स्ट्रांग हो गए हो, सॉलिड हो गए। अगर न्यूमेरिकल आता है, इन टॉपिक से अगर आप न्यूमेरिकल आया तो आप विदाउट एनी डाउट, विदाउट एनी प्रॉब्लम आप एकदम इजी वे में उसको बना लोगे। बट बात करते हैं, मान लो अगर 1 मार्क्स का थ्योरेटिकल प्रॉब्लम आया है, जैसे मैं बोलूंगा मैंने आपको पढ़ाया लीनियर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स, मैंने आपको पढ़ाया, उसके अलावा भी और होता है यहाँ पे, कांस्टेंट करंट होता है, कांस्टेंट वोल्टेज पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स भी होता है, जो कि गेट एग्जाम का पार्ट नहीं है, गेट एग्जाम का पार्ट नहीं है। बट कई बार क्या होता है, 1 मार्क्स के लिए उसके बेसिस पे एक आध बार प्रॉब्लम आया हुआ है, इंजीनियरिंग सर्विसेज या गेट एग्जाम आया है कि आपको कैसा सोर्स यूज करना चाहिए फॉर विच टाइप ऑफ कंडीशन। फॉर एग्जाम्पल अगर मैनुअल ऑपरेशन है तो आपको कैसा सोर्स यूज करना चाहिए, अगर मान लो ऑटोमेटिक वेल्डिंग ऑपरेशन है तो आपको कैसा सोर्स यूज करना चाहिए। तो जनरली यहाँ से क्या होता है, 1 मार्क्स का क्वेश्चन ही फ्रेम होता है, और वो ज्यादातर इंजीनियरिंग सर्विसेज में फ्रेम होता है। गेट बहुत ही कम चांस है उसका फ्रेम होने का, बट आया एक आध बार। तो आप अगर उस वे में, आपको थोड़ा सा वैसे भी आपको केयर करना पड़ेगा उन चीजों को पर, बिकॉज क्लासरूम में क्या होता है, हम जब क्लासरूम में स्टार्ट करते हैं तो हम लोग एकदम बेस्ट वे में स्टार्ट करते हैं। यानी अगर मुझे पढ़ाना है पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ाना है तो मैं सीधा उनको लीनियर VI कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं पढ़ाऊंगा, मैं उनको पहले ऑल टाइप्स ऑफ VI यानी पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ाऊंगा स्टूडेंट्स को। उसके बाद क्या करूंगा, बेस्ट वे में आऊंगा, और यहाँ आते आते तो मुझे बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है उनको बेस्ट वे में एक्सप्लेन करते हुए, सो दैट अगर उनके पास इंजीनियरिंग सर्विसेज हो या फिर अगर उनके पास अगर गेट एग्जाम का कोई भी प्रॉब्लम हो, छोटा से छोटा प्रॉब्लम हो 1 मार्क्स का, उसको भी क्या करेंगे एकदम बेस्ट वे में वो लोग सॉल्व कर पाएंगे, ऐसा यहाँ पे बोल पाएंगे। बट सिंस यहाँ पे यूट्यूब पे क्या है, थोड़ा सा टाइम यहाँ पे शॉर्टेज होने के कारण, कम होने के कारण, बिकॉज वी हैव क्लास, अपार्ट फ्रॉम द क्लास वी आर डूइंग दिस, वी आर शूटिंग दिस। तो वैसे कंडीशन में क्या हो रहा है, मैं यहाँ पे आपके लिए कोशिश कर रहा हूँ कि मैक्सिमम बोर्ड एग्जाम का जो 2 मार्क्स का क्वेश्चन है वो पूरा आपका कवर हो जाए, लेकिन जो 1 मार्क्स का क्वेश्चन आपको थोड़ा सा वहाँ कहीं ना कहीं क्या करना पड़े, केयर करना पड़े, जिसका चांस बहुत ही कम है गेट एग्जाम में आने का, लेकिन उसका चांस इंजीनियरिंग सर्विसेज में बहुत ज्यादा है। लेकिन और इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से आफ्टर गेट, जब गेट का आपका मान लो आ जा रहा है, रिजल्ट आ जा रहा है, आप बहुत अच्छे से क्वालिफाई कर रहे हो, उसके बाद आपको बहुत सारे इंटरव्यू फेस करेंगे, तो वहां पे क्या होता है, जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं इंटरव्यू टाइम पे, वो 1 मार्क्स वाले जो प्रॉब्लम होते हैं, जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम नहीं होगा, बिकॉज नोबडी विल आस्क न्यूमेरिकल इन द इंटरव्यू। आपसे वहां पूछा जाएगा व्हाट इज द बेसिक कंसेप्ट। आप अगर लीनियर VI कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े हुए हो तो वो बाकी 2 के बारे में भी आपसे पूछेगा, कांस्टेंट करंट पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछ सकता है, कांस्टेंट वोल्टेज के बारे में भी आपसे पूछ सकता है। तो बाकी 2 टाइप का, बट गेट एग्जाम में मेरा जो सिलेबस है वो सिर्फ लीनियर पावर सोर्स कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे सिर्फ न्यूमेरिकल आए हैं आज तक, लास्ट 25-30 ईयर्स का अगर मैं एनालिसिस करूँ तो दैट्स वाई मैं इसके बेसिस पे जा रहा हूँ। तो आपको क्या थोड़ा सा खुद भी अपना उस पार्ट का केयर कर, अगर आप मान लो कोचिंग नहीं ज्वाइन कर रहे हो, इफ यू आर ए कोचिंग स्टूडेंट, आप किसी कोचिंग में पढ़ रहे हो या फिर यहाँ पे आप गेट अकेडमी के कोचिंग में आप पढ़ रहे हो, राइट, तो आपका गेट अकेडमी कोचिंग में बेस्ट वे से आपका केयर किया जाएगा, बेस्ट वे में फैकल्टी पढ़ा रही है, मैं पढ़ा रहा हूँ, मेरे अलावा कोई और फैकल्टी भी पढ़ा रहा है, राइट, तो हर फैकल्टी क्या करेगा, बेस्ट वे में उसको कवर करते हुए चलेगा, सो दैट 1 मार्क्स का 2 मार्क्स का सब आपका कवर हो जाए। या दूसरे कोचिंग में आप किसी अच्छे कोचिंग में पढ़ रहे हो तो वहां पे फैकल्टी बेस्ट वे में उसको कवर करते हुए सब चीज आपको पढ़ा देगा। बट प्रॉब्लम कहाँ पे, जैसे आप अगर सेल्फ स्टडी कर रहे हो गेट एग्जाम के लिए, तो वैसे कंडीशन में आपको थोड़ा सा केयर करना चाहिए कि आप वो जो थियरी वाला जो पार्ट है, मैंने आपको पहले भी जो सबसे पहला वाला वीडियो बनाया था, हाउ टू प्रिपेयर फॉर गेट एग्जाम फॉर प्रोडक्शन इंजीनियरिंग, उसको आप देख सकते हो। मैंने बोला 1 मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आपको थोड़ा सा खुद में केयर करना पड़ेगा बहुत ज्यादा कि आपको कैसे उसको क्रैक करना चाहिए, राइट। या फिर अगर मेरे पास अगर बाई चांस अगर टाइम होता है तो मैं थोड़ा कभी कोशिश करूंगा कि जितने 1 मार्क्स के टाइप वाले क्वेश्चन आए हुए हैं गेट एग्जाम में, उन सभी टाइप्स के क्वेश्चन को एक दिन में लेने की कोशिश करूंगा कि उस सभी को बेस्ट वे में ले लूं एक बार में पूरा, सो दैट आपका 1 मार्क्स वाला जो क्वेश्चन है वो भी बेस्ट वे में क्या हो पाएगा, कवर हो पाएगा यहाँ पे। बट टिल देन आप थोड़ा अपनी तरफ से एफर्ट डालो उसको 1 मार्क्स वाले के लिए, बट वी आर हियर टू हेल्प यू फॉर द 2 मार्क्स प्रॉब्लम। ऐसा नहीं जनरली 2 मार्क्स नहीं है, हम 1 मार्क्स का भी प्रॉब्लम क्लास में लेते हैं, बट थोड़ा सा आप अपने आप को भी क्या करोगे, एफर्ट डालने की यहाँ पे कोशिश करोगे। ओके, सो राइट, थैंक यू।